तो भाई से एक बार फिर हाजिर हूँ आपके लिए एक और न्यू वीडियो लेकर। दोस्तों मेरा नाम मुकुल और आप देख रहे हैं मुकुल टेक्निकल आर्ट चैनल। दोस्तों आज की वीडियो में आपके लिए एक ट्रक बनाकर दिखाने वाला हूँ जो कि टोटली वेस्ट मटेरियल के ऊपर बेस होने वाला है। और साथ ही मैं आपको ये बता दूँ कि ये जो ट्रक है ये हमारे खाली फ्रूटी के बॉक्सेस से बनने वाला है। तो चलिए ज़्यादा टाइम खराब ना करते हुए वीडियो करते हैं स्टार्ट और जानते हैं इसका मेकिंग प्रोसेस। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना और चैनल को ले सब्सक्राइब, क्योंकि डेली वीडियोज़ में यहाँ पर अपलोड करता रहता हूँ। तो चलिए देखते हैं।